subscribe। जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी? सब ठीक ठाक हैं। आपका भाई एक दफ़ा फिर एक अच्छी वीडियो के साथ तो बर्ड जो हैं लव बर्ड उसमें आज आपको वीडियो दिखाएंगे एक एक पेड़ की। उनके आगे कुछ बॉक्स लगे हुए हैं, कुछ तोतों के आगे बॉक्स लगे हुए हैं, उनके उनके उसमें वो भी आपको दिखाते हैं इंशाल्लाह ताला। ठीक है जी, अपनी वीडियो जो है स्टार्ट करते हैं जी। ये एक पेड़ लगा हुआ है माशाल्लाह हमारा, और इसके बेबीज दिखाते हैं आपको। ये पेड़ तो बहुत कमाल का है माशाल्लाह, बहुत ज़्यादा कमाल का पेड़ है। सबसे प्यारा पेड़ मुझे यही लगता है। इसकी क्वालिटी चेक करें तो कुछ बर्ड ऐसे हैं कि उनकी खूबसूरती बहुत ही प्यारी होती है, ये उसी कैटेगरी में आते हैं। तो अभी तो ये ब्रीड नहीं कर रहे हैं, आस्ता आस्ता ये अब मौसम ठीक होता है जैसे ये ब्रीड करना शुरू कर देंगे, फिर इंशाल्लाह आपको इनका सेटअप दिखाएंगे, पूरा पूरा ब्रीडिंग का सेटअप दिखाएंगे आपको इंशाल्लाह मज़ा आएगा बहुत ज़्यादा ना।
दोस्तों देखो कितने प्यारे इनके बेबीज़ हैं, बहुत प्यारे। कलर भी देखो कितना प्यारा है। रेड आइज, ये रेड आइज में है। रेड आइज में मैं आपको दिखाता हूँ। ये रेड आइज है माशाल्लाह। जी दोस्तों ये सारे घर के बच्चे हैं जी माशाल्लाह। देखो कितने प्यारे हैं। आप लोग भी कमेंट करके बताया करें कि आपको क्या। चंटू आ जाओ, चंटू चंटू आ जाओ। के तो माशाल्लाह काटना नहीं है मुझे, काटना नहीं है वो बिल्कुल। भी मैं यहाँ आपको पे बैठो, दिखाता हूँ। काटना नहीं है। बहुत काटना शानदार शुरू कर दिखते दिया। हैं उसके। चले जाओ यहाँ से, चले जाओ, चले जाओ। मोबाइल पे अब ये पेड़ का शौक करें ना पहले, अब चलते हैं चलो बॉक्स की मोबाइल पे तरफ। चलो। ये आपको बच्चे दिखाते हैं आपको। ये चंटू है जी, ये मंटू है। ये चंटू, ये मंटू। आ जाओ भाई, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। चंटू क्या आपस में लड़ना शुरू हो गए। आ जाओ भाई, आ जाओ, आजा आजा, आजा आजा, आजा आजा, आजा, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, ओ, आ जाओ, आ गया। ये अभी काटना शुरू हो जाएगा जी। ये अच्छा ये काटना है। फिर चलो भाई। काम चलते रहेगा, काम चलते रहेगा, काम चलते रहेगा। और छोड़ोगे ना फिर ये रहेंगे, काम चलेगा। हर टाइम काटने को, हर चीज, हर चीज, हर चीज काटनी, हर चीज काटनी, हर चीज काटनी, काटना है। काटिए यार, काटिए बंदा, बंदा काटिए। काट रहा है, हर टाइम काटेगा। ये बैठा है, ये बैठा है, ये बैठा है, ये क्या हो गया? रुक जाओ, रुक जाओ। आ जाओ, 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 आ जाओ। फिर काटने, फिर काटने। आता बहुत तो मानता मेरी, लेकिन काटना शुरू कर देता था साथ। कितना गुस्से में है। चलो आ जाओ, आ जाओ। जी दोस्तों ये हमने ना बड़े प्यार से पाले हैं। ये छोटे छोटे लिए थे हमने, इन्हें हैंडमेड पे हमने पाला है। इन्हें बहुत ज़्यादा ना ये पता नहीं क्यों काटना शुरू हो गए हैं। बड़े अच्छे हैं ये। मैंने छोटे छोटे थे, बिल्कुल छोटे छोटे। जब इन्हें मैंने ट्रेन किया दें ये काट रहा है मुझे, पता नहीं क्यों काटी जाता है, समझ से बाहर है। पहले बड़े प्यार से रहते थे, अब जब से इन्हें मैंने फ्लाई ओवर में छोड़ा ना तब से ये काटना शुरू हो गए हैं मुझे। पता नहीं क्या हुआ इन्हें, ये पहले नहीं काटते थे इतना। जी दोस्तों आज की वीडियो जो है ना यहीं पे हम ख़त्म करते हैं, ठीक है। और उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। बर्ड्स के बारे में बताइएगा कि बर्ड्स आपको कैसे